I guess we are live. Hello everyone. Our guest for today will be joining us in shortly. हेलो हेलो वर्षा। हेलो पीयूष। वी शुड वेट फॉर अ व्हाइल आवर गेस्ट स्पीकर विल बी जॉइनिंग अस शॉर्टली। Good morning, everybody. This is your host, Piyush Keshavani. I think there's some. Hello. Am I audible? Yes, ma'am. You are audible? Yes, ma'am. Welcome to the live stream of the RECpedia. Good morning, everybody. This is your host, Piyush Keshavani. Yes, yes, Dr. Shivani, you are clearly audible. Yes. So we are ready to start. I just need your confirmation. So, it's an honor itself to honor this responsible audience who gather in this live stream for the cause of humanity. We wish a very warm welcome to all of you and a hearty congratulations to be a part of this social event. Today is 14 June on this occasion of World Blood Donor Day. This session is being organized to spread the awareness of blood donation and its importance in today's life. As we all know that blood is a base of every human life and there is no life without blood. This makes its value priceless. So now it's time to introduce our guest speaker for today's session, Dr. Shivani Thakur. She is BHMS from Himachal Pradesh University and a mental health expert certified from University of Toronto. Welcome, ma'am. Welcome to the live stream. Hello, hello. Thank you. And okay. Now, allow me to introduce our co-host for today, Ms. Varsha Tripathi and Anu Mishra. Welcome again. Now, I may request Dr. Shivani to enlighten us about the need of blood donation in today's scenario. Okay, good morning, everyone. Hello, I hope you all are doing fine at your place, wherever you are, doing good. Yes, ma'am, we are doing fine. Hi, Anu. Hello, hello. Hi, Piyush. Hi, Varsha. Hello, everyone. So, today is 14th of June, World Blood Donor Day. And this is celebrated every year on 14th of June. So, from being from the medical fraternity, it's my duty to enlighten you all and to let you know about all the procedure, the good things, the bad things, all about donating your blood. So,
As we all know, we are here to spread awareness about blood donation. So थोड़ा सा स्टार्ट करने से पहले मैं ब्लड के बारे में बता दूं. आई गेस इतना तो बेसिक शायद सबको पता होगा, बट स्टिल ब्लड इज टेकन फ्रॉम अ लैटिन वर्ड हीम एंड इट हैज बेसिकली फोर कॉम्पोनेंट्स, प्लाज्मा, रेड ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स एंड वाइट ब्लड सेल्स. Its function is to transport oxygen to what else? Which idea? To transfer the proteins, amino acids in our body organisms. Okay, y'all are from mechanics, so I'll not ask so much questions from you. But still, it's a very basic, like बहुत ही ज़्यादा basic था ये. सभी को पता है हमारे blood का function क्या है? ब्लड हमारे बॉडी में किस लिए इम्पोर्टेंट होता है. सो अगर हमारे ब्लड में डेफिशिएंसी हो जाए किसी चीज की, या फॉर से की क्रिटिकल कंडीशंस में पेशेंट को अर्जेंट नीड है ब्लड की, तो आप क्या करोगे एज अ इंडियन, एज अ स्टूडेंट, एज अ यूथ? क्या करोगे? व्हाट इज योर बेसिक ड्यूटी? टू डोनेट योर ब्लड. एज सिंपल इज दैट. Donating one pint of blood, you can save three people's life. Yes, ma'am. So it is very important कि लोगों को ये पता हो कि हमें ब्लड डोनेट करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, हमारे इंडिया में क्यों सबसे ज्यादा नीड है ब्लड की. अगर मैं पुराना डेटा आपको बताऊं तो आज के टाइम पे हमारी पॉपुलेशन में 1-3% लोगों को ब्लड पर डे जरूरत होती है, बट हमारे यहाँ इतना ब्लड बैंक में ब्लड ही नहीं, लोग डोनेट कर नहीं रहे. इस वजह से पीपल आर एट वेरी हाई रिस्क ऑफ लाइक लाइफ उनकी फिर बहुत रिस्क में आ जाती है. गेटिंग? यस मैम, यू आर गेटिंग. हाँ जी. सो इसलिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, फॉर अस, टू डोनेट योर ब्लड. ओके, तो अभी हम थोड़ा सा बेसिक करते हैं. Many of us know that every day there is a need of blood donation because people are fighting for their lives, and due to less blood in the blood banks, log apni life ko like they sometimes aisa hota hai ki proper blood transfusion nahi hua, proper blood nahi mila, logon ki death. क्यों नहीं, क्यों हुआ? क्योंकि ब्लड डोनर या तो नहीं मिला, डोनर मिला अगर तो उन्हें प्रॉपर ब्लड नहीं मिला जो उनको चाहिए. डू यू नो सबसे रेयर ब्लड ग्रुप कौन सा होता है? ओ नेगेटिव. आई गेस ओ नेगेटिव. हां जी, राइट. सो अब ओ नेगेटिव सबसे रेयर ब्लड ग्रुप है. अब कोई पेशेंट है क्रिटिकल कंडीशन में है, फॉर एग्जाम्पल एक्सीडेंट हो गया, रोड एक्सीडेंट हो गया, यंगस्टर्स यूथ का सबसे ज्यादा क्या है, बाइक चलाया, स्पीड में गए, एक्सीडेंट हो गया, ना उनको नीड है ब्लड की, वो नेगेटिव है, बट कोई डोनर नहीं है, ना तो डोनर मिला ना बैंक ब्लड में ब्लड मिला, तो वो तो अपने लाइफ से गए ना. सो फॉर ईच ऑफ अस दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम ब्लड डोनेट करें, लोगों को ये चीज बताएं कि डोनेशन करने से, ब्लड डोनेट करने से कोई हार्म नहीं है. हमारा ब्लड जाने से, बॉडी से अगर एक पिंट ब्लड निकल रहा है, एक यूनिट या दो यूनिट ब्लड निकल रहा है, तो कोई हार्म नहीं है आपकी बॉडी में. मिथ है ये लोगों का कि डॉक्टर साहब जी हमने तो ब्लड दे दिया, अब तो हमें कमजोरी हो रही है, अब हम क्या करें. तो ये मिथ है लोगों का कि ब्लड डोनेट करने से उनको कमजोरी होगी, थोड़ी बहुत डिजीनेस, थोड़ी बहुत वीकनेस वो होगी, दैट इज वेरी कॉमन सिम्टम. तो आप अपना डाइट अच्छा रखो, उस टाइम पे डाइट अच्छे लो. अभी अगर आपने कभी, आप कभी ब्लड डोनेट किए हो, कभी गए हो ब्लड डोनेशन पे, एनी वन ऑफ यू? नो मैम, नॉट स्टिल. अच्छा, कभी ब्लड डोनेशन कैंप्स वगैरह अटेंड किए हो? खुद नहीं डोनेट किया, बट क्या कभी आपने अटेंड किया है? यस मैम, अटेंड किया है. आई अटेंडेड अ मेडिकल. क्या देखा है आप? Ma'am, people are donating blood, and there are, after donating blood, doctors are taking care of them, and
telling them about the unhe proper diet ko maintain kara rahe hain. Yes ma'am. Proper diet wo unhe de rahe hain. Yes ma'am. To isiliye blood donate karne mein koi issue nahi hai. Aap donate karo, aapki health ko koi harm nahi hoga. Test ठीक है, वो मैंने आपको भी बताया ना, आप एक पिंट, एक बंदा अगर ब्लड दे रहा है अपना तो वो तीन बंदों की लाइफ. अगर फॉर एग्जांपल आई से पीयूष, क्या आज ब्लड डोनर डे है, आप जाओगे ब्लड डोनेट करने? यू से यस मैम मैं जाऊंगा. आपका ब्लड ग्रुप जो भी है, आपने तीन बंदों की जान बचाई. कभी भी फॉर एग्जाम्पल फंसे, आपका ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव है, फॉर एग्जाम्पल आपने बी पॉजिटिव का ब्लड डोनेट किया, आप एज अ डोनर गए, आपने ब्लड बैंक में ब्लड डोनेट कर दिया, आपने ब्लड दे दिया. अब इन फ्यूचर एक पर्टिकुलर टाइम तक ही हम ब्लड को प्रिजर्व करके रख सकते हैं. जो ब्लड बैंक्स होते हैं वहां पे भी एक पर्टिकुलर टाइम तक ही हम ब्लड प्रिजर्व कर सकते हैं, उसके बाद हम वो ब्लड हमारे लिए वेस्ट हो जाता है. तो इन केस अगर हमारे पास ड्यूरिंग दैट मोमेंट आपके पास कोई, हमारे पास कोई पेशेंट आता है, हमने कहा हाँ जी नहीं नहीं वो तो मेरे एक नॉन थे पीयूष, उन्होंने दिया है ब्लड, तो हमें तो मिल गया ब्लड, आपने तीन बंदों की जान बचा ली. सो सेम आयुष, आरुषि, आयुषि, वर्षा, सॉरी आई एम सो सॉरी वर्षा, या सॉरी वर्षा, वर्षा गए, वर्षा ने ब्लड डोनेट किया, वर्षा ने तीन लोगों की जान बचाई, अनु आप गए, तीन तीन छह तीन नौ और मैं गई, तीन बारह, बारह लोगों ने, बारह लोगों की जान हम चार लोगों ने बचाई. सो आप ये खुद सोचो एक डेटा कि हमारे इंडिया में इतनी पॉपुलेशन है, अगर हर हेल्दी पर्सन जाके ब्लड डोनेट करता है तो वो इंटू थ्री लोगों की लाइफ सेव कर सकता है. आज ब्लड डोनर डे है, वी ऑल आर सिटिंग एट आवर होम्स, आई एम सिटिंग इन माय क्लिनिक, यू गाइस आर सिटिंग एट योर होम, बट हमारा पहला ड्यूटी क्या था, हमें जैसे टाइम लगता है, जो भी हमारे नजदीकी कैंप्स लगते हैं, नजदीकी, आप लोग एमपी में हो राइट? यस मैम. मध्य प्रदेश में हो ना आप लोग? यस मैम. हां जी, तो मध्य प्रदेश से में जो सीएचसी है, आज वहां पे कैंप्स लगे हैं ब्लड डोनेशन का. आप अगर, आपको जैसे ही टाइम मिलता है आप गए ब्लड डोनेट किए, आपने तीन तीन छह तीन नौ लोगों की तो जान तुरंत ही बचा दी. ऐसे ही जितने लोगों ने आज हमें ज्वाइन किया है, 44 लोगों ने हमें ज्वाइन किया है, अगर हम 44 के 44 जाके ब्लड डोनेट करें तो हमने कितने, इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हो, मल्टीप्लीकेशन करो, 44 × 3 आपने कितने लोगों की जान बचाई? 132. सो द बेसिक बेसिक आज के सेशन का जो बेसिक थीम है, वो थीम ही यही है कि डोनेट योर ब्लड एंड सेव पीपल्स लाइफ. हमारा एक स्लोगन है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, गिव ब्लड सेव लाइफ. हम कहते थे ना, तुम हमें खून दो हम तुम्हें आजादी देंगे. तो हमारा ये है कि तुम हमें खून दो, हम लोगों का जीवन बचाएंगे. सो ये बेसिक है हमारा. यस, अभी कुछ डाउट कुछ भी, या कुछ पूछना है या एनीथिंग, आप लोग ऑल द व्यूअर्स कुछ पूछना है एनीथिंग? आई थिंक वर्षा. हां जी बोलो बोलो. मैम मेरा पहला क्वेश्चन था पर मुझे उसका आंसर भी मिल गया है. एज यू सेड कि लोग आते हैं और कहते हैं ये हमने हमेशा सुना है कि ब्लड देने के बाद कमजोरी आती है, और जैसा कि आपने बताया कि ये एक मिथ है, थोड़ा बहुत कमजोरी आना नॉर्मल है, पर इसका मतलब ठीक है, मैं समझ गई. मैं आपको इसका एक, ये तो मैंने सेशन आपको आंसर दिया, बट मैं इसका आपको मेडिकली टर्म्स में और फैक्ट्स में आपको आंसर करती हूँ. जब भी आप ब्लड डोनेट करने जाते हो, ठीक है, आप ब्लड डोनेट करने गए, सबसे पहले आपके कैंप में आपका हीमोग्लोबिन चेक होगा. हीमोग्लोबिन पता है क्या होता है सबको? ब्लड लेवल, अमाउंट ऑफ ब्लड इन योर बॉडी, लेवल ऑफ ब्लड. एग्जैक्टली, या लेमैन्स लैंग्वेज में अमाउंट और लेवल ऑफ ब्लड इन योर बॉडी, उसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी है पता है क्या मैम? एक हेल्दी पर्सन में 9 to 15 तक होना चाहिए, 13 to 18.
9 is still like okay, okay. Okay, matlab. Okay. हाँ 10 to गर्ल्स का अलग है, बॉयज का अलग है, लाइक फीमेल का अलग है, मेल्स का अलग है. आई थिंक 14 इज हाँ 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 जी जी बोलो बोलो. बॉयज में 13 to 20 तक रहता है. 20 नॉट 20 ना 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 नॉट 20 18 सॉरी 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 20 18 ना नॉट 20 18 दैट इज नॉर्मल. अगर 14 15 भी है तो इट्स ओके, 13 भी है तो इट्स ओके, 10 भी है, लेस देन 10 मेल या फीमेल किसी का भी है तो इट्स नॉट ओके. थोड़ा सा डाइट में आपको चेंजेस की जरूरत. बट अगर आपका लेस देन 7 है और आप फिर भी गए जी मैं तो फिट हूँ डॉक्टर साहब, मैंने तो करनी है डोनेशन, मैं तो आया हूँ सोच के कि मैं करूंगा डोनेट, आप मेरा HB मत चेक करो, मुझे पता है मेरा HB तो जी 10 है. तो वहां पे जो भी है अटेंडेंट, जो भी आपके ये है नर्स या जो भी आपका ब्लड निकाल रहे, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है ठीक है, इन्होंने तो इनको तो पता है इनका ब्लड डोनेशन मतलब इनका HB कितना है, इनका तो ब्लड चलो इनको इनका रजिस्टर में नाम लिखो और इनको कर. अब उस पर्सन का एक्चुअल में हीमोग्लोबिन कितना है 7 और लेस देन 7, तो वो हमारे पास कंप्लेंट्स लेके आएगा. उस केस में क्या होगा, उस केस में आपका जो पर्सन है जो भी आपका पेशेंट है वो दो कंडीशन में जा सकता है. एक तो वो साइनोस्ट कंडीशन में जा सकता है क्योंकि उसके में से ऑलरेडी उसका 7 है, 2 यूनिट उसका ब्लड निकल गया, उसके में ब्लड कितना बचा 5, फिर वो आएगा आपके पास ये चीज देके डॉक्टर साहब मुझे तो कमजोरी हो रही है, चक्कर आ रहे हैं, मैं उठ नहीं पा रहा हूँ, पसीने छूट रहे हैं, मैं गिर जा रहा हूँ, चल नहीं पा रहा हूँ. उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आपको सबसे पहले उसको इमरजेंसी में भेजना होगा, फिर वहां पे जितना उसने दिया नहीं उससे ज्यादा आपको उसको देना पड़ेगा. That was really informative, ma'am. वर्षा, I think there's some issues. तो हमेशा सबसे पहले कभी भी ब्लड डोनेशन करने जाओ, सबसे पहले मेक श्योर एज अ सिटीजन ये आपको पता होनी चाहिए कि अगर वहां पे आपका कोई HB टेस्ट नहीं कर रहा है तो आप खुद से बोलो जी जो भी है वहां पे डॉक्टर साहब या जो अटेंडेंट है या जो आपका पेशेंट है वहां पे जो भी है, सॉरी नॉट पेशेंट, नर्स जो है उसको बोलो जी आप हमारा पहले HB टेस्ट करो. अब HB कैसे टेस्ट होता है, HB हीमोग्लोबिन टेस्ट करने का एक मेथड होता है, उसको सैलीज मेथड कहते हैं. सैलीज मेथड से आपका HB टेस्ट होगा. तो सबसे पहले अपना हीमोग्लोबिन टेस्ट कराओ. अगर आपका हीमोग्लोबिन आप फिट हो बट स्टिल आपका हीमोग्लोबिन 7 या 8 है तो आप अपना ब्लड डोनेट नहीं कर सकते. बट अगर आप लीन एंड थिन है स्टिल आपका ब्लड आपका HB जो है वो 14 15 है या 13 है देन लाइक मैं आई लुक वेरी लीन एंड थिन बट मैं अभी अगर जाऊं अपना कराने और अगर मेरा HB 13 आया तो मैं करा लूंगी, मैं दे सकती हूँ ब्लड. बट अभी मैं ये खूब मोटू सी हूँ, तगड़ू सी हूँ, एकदम मैं जाऊं हां जी आप मेरा ब्लड निकालो मुझे तो देना है, पर मेरा ब्लड मेरा HB कितना आया 6, तो मैं नहीं दे सकती, फिर उस केस में मैं ब्लड डोनेट नहीं कर सकती. हां जी और कुछ? आई थिंक अनु. हेलो डॉक्टर शिवानी, तो मेरा सवाल ये है कि ब्लड डोनेट करने के बाद हमें कैसी डाइट लेनी चाहिए, मतलब हमें क्या खाना चाहिए और किस तरह का न्यूट्रिशन हमें लेना चाहिए ब्लड डोनेट करने के बाद. ओके चलो इसमें मैं आपको एक बहुत बेसिक सी चीज बताती हूँ. जो हमारा ब्लड होता है वो हर सेकंड रीजनरेट होता रहता है. हमारी किडनी में एक हार्मोन, सबको पता है, बहुत ही ज्यादा बेसिक है, सबको पता है हमारी बॉडीज में बहुत सारे हार्मोन्स हैं. ऐसे ही किडनी में होता है एरिथ्रोपोइटिन जो कि RBCs की फॉर्मेशन करता है. RBCs आर व्हाट, रेड ब्लड सेल्स. अब RBCs कहाँ से स्टोर होते हैं, RBCs आपके जनरेट होते हैं बोन मैरो. बोन मैरो सबको पता है, बोन मैरो पता है, हाँ जी. तो बोन मैरो से आपके RBCs जनरेट होते हैं. तो आपने अभी जैसे अभी अनु ने पूछा, आपने अभी ब्लड डोनेट किया, आप ब्लड डोनेट करके जी घर आए, आपको हल्का हल्का डिजीनेस सा होगा, फिर आपने
फ्रूटी लिया, आपने फ्रूट्स ले लिया, थोड़ा सा आपने कुछ ले लिया, आप एकदम फिट हो जाओगे. क्यों? क्योंकि जो आपकी आरबीसीज होती हैं उनका लाइफ स्पैन होता है 120 डेज का. उनका आप लाइफ स्पैन पता है ना क्या होता है? उनकी लाइफ, हर हर सेल की एक लाइफ होती है, तो उसकी लाइफ स्पैन होती है 120 डेज. तो 120 डेज तक आपके आरबीसी जिंदा रहते हैं, तो वो फटाफट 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 बनते रहेंगे. तो आप विद इन हाफ एन आवर, विद इन वन आवर यू विल बी फिट एंड यू विल बी फाइन. थैंक यू मैम. आया समझ? यस. एनीथिंग एल्स? किसी को भी? एनीवन? एनीवन देयर? I have donated blood countless times but didn't know this much about this. This is really beneficial broadcast. Thank you so much ji. Thank you ji. Anji, aur kuch? I have a question, ma'am. Anji. जब हम ब्लड डोनेट करने जाते हैं किसी भी हॉस्पिटल या किसी भी कैंप में, तो वहाँ पे कई सारे प्रोसीजर होते हैं, कई सारी सवाल पूछे जाते हैं हमसे, तो उस प्रोसीजर को आप एक्सप्लेन कर सकती हैं? काफी मतलब कि कोई एक एक कॉमन मैन अगर जाता है किसी भी मेडिकल कैंप या किसी भी ब्लड बैंक में ब्लड डोनेट करने, तो वो थोड़ा सा हेजिटेट करता है किसी भी ब्लड बैंक में जाने से पहले, उसके प्रोज और कॉन्स क्या होंगे, तो उसको अवेयर करने के. देखिए, प्रो कॉन्स तो मैंने, हाँ कॉन्स तो, और वो मैं समझ गई, वो मैंने आपको पहले बता दिया. अगर तो आपका पहली बात तो कोई भी ब्लड ग्रुप हो, यू शुड, अगर इफ यू आर फिट एंड फाइन एंड हेल्दी, देन आप जाओ ब्लड डोनेट करो. कैंप्स आपके नजदीकी एरिया में कैंप्स लगते हैं, आपके नजदीकी एरिया में जो पीएचसी या सीएचसी होते हैं, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स और सीएचसी, कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर्स आपके नजदीकी एरिया में होते हैं. वो भी नहीं मिलेगा तो आपको अपने एरिया में, अगर किसी लोकैलिटी में रह रहे हो तो वहां पे आपको एक गवर्नमेंट का हॉस्पिटल मिलेगा ही मिलेगा. तो वहां आप जाओ, वहां पे आप बताओ कि जी हम आए हैं ब्लड डोनेशन के लिए, आप ब्लड डोनेट करो. वहां पे सबसे पहले आप अपना एचबी टेस्ट कराओ, हीमोग्लोबिन टेस्ट. अगर आपका हीमोग्लोबिन टेस्ट में कुछ प्रॉब्लम आती है तो फिर वो आपको बोलेंगे एक सीबीसी करा. प्रॉब्लम इन द सेंस कि अगर आपका कम आता है एचबी तो एक सीबीसी कराएंगे. सीबीसी क्या होता है? कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट. उसमें आपके जितने ये होते हैं ना ब्लड न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स, एक्सोफिल्स, आपने कभी ब्लड टेस्ट कराया है? जनरल ब्लड टेस्ट कराए? आई थिंक मैम उसमें आप देखते हो कि बहुत सारे, यार मेरे पास ना कोई, एक सेकेंड गिव मी अ मिनट ना. ओके मैम, टेक योर टाइम. अभी मेरे पास ना कोई ऐसे ब्लड रिपोर्ट का रिकॉर्ड नहीं रखा है, अदरवाइज आई वुड हैव शोन यू कि उसमें ना बहुत सारे कंपोनेंट्स आते हैं. इजिनोफिल की रेट की, आपका नॉट रेट, आपका रेंज कितना है, आपका बेसोफिल्स का रेंज कितना है, आपका ये जितने भी कॉम्पोनेंट छोटे छोटे, आपने अगर ध्यान दिया होगा, सभी ने कराया होगा जनरली ब्लड टेस्ट तो आई होप, तो वो सारे अगर उनमें कोई इन्फेक्शन होता है, जैसे अगर आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, अगर आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसमें आपका न्यूट्रोफिल जो होगा वो इंक्रीज होएगा. उस केस में आप ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हो. अगर आपको वायरल इन्फेक्शन है तो फिर आपका जो ल्यूकोसाइटोसिस काउंट है, जिसमें आपकी डब्ल्यूबीसीज जो है वो रेज आती है. डब्ल्यूबीसीज आर व्हाट? व्हाइट ब्लड सेल्स. उसमें आपके जो ल्यूकोसाइटोसिस है, ल्यूकोसाइट्स हैं, वो आपके इंक्रीज आएंगे. ये आपकी ब्लड रिपोर्ट आएगी. इसीलिए वहां पे आपसे, इतने जब आप ब्लड बैंक में जाते हो तो आपसे पहले ये पूछा जाता है कि आपका हीमोग्लोबिन कितना है. आप बोलते हो जी हमें नहीं पता, तब आपका हीमोग्लोबिन का टेस्ट होता है, फिर आपका ऑन द स्पॉट वहीं पे सीबीसी होता है, कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट होता है. अगर उसमें आपके रेंज में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आती है तो वो आपको सजेस्ट करते हैं कि आप जाइए जी और एक डॉक्टर से कंसल्ट करिए, उसके बाद ही हम आपका ब्लड ले सकते हैं.
आया कुछ लाइक कोई कंफ्यूजन? नॉट राइट नाउ. हाँ जी. अब जाके वहाँ पे पता चलेगा. और कुछ मैम? ऑडियंस से एक बहुत ही अच्छा सवाल आया है. बिल्कुल बिल्कुल, जाओ यार, जाओ जाओ जाओ, तुम लोग तो फिट बच्चे हो, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, तुम नहीं दोगे तो कौन देगा? दुनिया में बहुत इंजीनियर, लाइक इंडिया में तो बहुत ही ज्यादा इंजीनियर पड़े हैं. सब इंजीनियर्स को अपना अपना ब्लड देना चाहिए. डॉक्टर तो खुद ही बेचारा परेशान है भाई, दे दो, हम तो वैसे ही दे रहे हैं, तुम भी दे दो ब्लड, है ना जी? यस मैम. आई थिंक इंडिया के जितने इंजीनियर्स हैं, अगर वो ब्लड डोनेट करेंगे तो इंडिया में कभी ब्लड की स्कार्सिटी नहीं होगी. ट्रू, वेरी ट्रू. सारे इंजीनियर्स को मोटिवेट करो कि जी जाइए, ब्लड डोनेट करिए, खून दीजिए और लोगों का जीवन बचाइए. आप कभी ऐसे किसी इन जनरल बात में मैं बता रही हूँ, कभी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं ना, वहां जाना और वहां पे देखना क्या मारा मारी लगी रहती है. लाइफ, लोग अपने लाइफ से कितना लड़ रहे होते हैं. किसी के पास ब्लड नहीं है तो डोनर चाहिए, किसी के पास डोनर है तो ब्लड ग्रुप सेम नहीं है, बहुत सारे इश्यूज होते हैं. अगर हम, और इंडिया में वैरायटी ऑफ लोग हैं, वैरायटी ऑफ लोग, वैरायटी ऑफ ब्लड ग्रुप, सारे ब्लड ग्रुप, ऐसा कोई नहीं है कि भाई ये ब्लड बहुत रेयर है, इस ब्लड ग्रुप का तो कोई पर्सन ही नहीं होगा. है जी, बट लोग डोनेट भी करते हैं. क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनको लगता है भाई हमारा तो 2 यूनिट ब्लड निकल गया, अब तो हम तो 5, हम तो 14 थे, हम तो 13 पे आ गए, अब तो हम पहले 3 साल खाना खाएंगे फिर उसके बाद. आप साल में 3 बार ब्लड डोनेट करने के लिए एलिजिबल हो. Yes, ma'am. क्या है आदित्य, असाइनमेंट लिखने में ही खत्म हो जाता है ब्लड. अच्छा जी. बेटा आप कितना असाइनमेंट लिखते हो? एंड प्रैक्टिकल्स टू, ताकि ब्लड डोनेट करो घर पे बैठे हो. और मुझे आज चाहिए आदित्य अग्रहरी. कहाँ गए सर आपके? इम्परफेक्ट मैन. हाँ जी, जाइए ब्लड डोनेट करिए, और आपके ही एरिया में एकदम बगल में ही ब्लड डोनेशन कैंप लगा हुआ है, और आप तो आज ही जाएं और ब्लड डोनेट करें. हाँ जी. और कुछ मैम? एक क्वेश्चन था कि बिफोर डोनेटिंग और आफ्टर डोनेटिंग ब्लड कुछ प्रिकॉशंस होते हैं क्या लेने चाहिए? यस यस, वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन. आप कभी खाली पेट ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हो. हम सबसे पहले आपसे पूछते हैं जी, आप नाश्ता करके आए हो? अगर नहीं करके आए हो तो आप पहले करो, तब फिर हम, क्योंकि आप अगर भूखे पेट जाओगे ब्लड डोनेट करने तो आप ऑलरेडी वीक हो, आपने तो कुछ नहीं खाया, ऊपर से आपने अपना ब्लड भी निकलवा दिया, तब तो आप और वीक हो जाओगे. कम से कम ब्लड डोनेट करने के बाद खाना, मतलब घर जाने तक की हिम्मत तो होनी चाहिए. इसीलिए हम कहते हैं कि आप पहले खाना खा के आए, नाश्ता करके आए. और नाश्ता करने का ये मतलब नहीं है जी मैं तो फ्रूटी पी के आया हूँ, मैं तो बिस्किट खा के आया हूँ, मैं तो चाय पी के आई हूँ. नहीं नहीं नहीं, बिस्किट फ्रूटी चाय ये नहीं, एटलीस्ट 1 चपाती और ब्रेड और मिल्क, मिल्क विद ब्रेड और एग, आप ये खा के आओ. अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप ये खा के आओ, तब आप ब्लड डोनेट करो. ये आपका हो गया ब्लड डोनेट करने से पहले, ठीक है? अब ब्लड डोनेट करने के बाद आपको तुरंत जो वहां पे नर्स प्रेजेंट होती है या जो वहां पे वर्कर्स प्रेजेंट होते हैं, वो आपको तुरंत फ्रूटी देते हैं, फ्रूटी नहीं तो कुछ बनानास देते हैं आपको, कुछ प्रोटीन सा देते हैं आपको कि हाँ जी आप ये खा लो, तो आपको वो देते हैं. इन केस आफ्टर गोइंग होम आपको फीवर आता है या आपको बहुत ज्यादा डिजीनेस लगता है, वीकनेस, डिजीनेस मतलब थोड़ा सा ऐसे एकदम ढीलापन सा लगता है, वीकनेस होती है, देन यू शुड गो एंड कंसल्ट टू द नियरेस्ट डॉक्टर कि सर जी मैंने तो ऐसे ऐसे ब्लड डोनेट किया था, अब मुझे ये नहीं पता सर मेरा हीमोग्लोबिन कितना था क्योंकि मैं तो गया और मैंने तो करा दिया. तो सबसे पहले तो आपने क्यों कराया? बिना हीमोग्लोबिन टेस्ट किए आप ब्लड डोनेट नहीं करोगे कभी. ये सभी के लिए है. आप अगर ब्लड डोनेट करने जाओ तो सबसे पहले अपना एचबी टेस्ट कराओ, और एचबी टेस्ट करने के बाद इट टेक्स हार्डली 10 मिनट्स टू फाइंड आउट
कि आपका कितना है, आपका वही ऑन द स्पॉट सब पता हो जाता है. मेडिकल टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ चुकी है, इंजीनियर्स हो मेडिकल, कोई तो जाएगा मेडिकल डिवाइसेस बनाने, कोई जाएगा डिफेंसेस का सिस्टम बनाने, मशीन्स बनाने, तो सभी को सब कुछ पता है. मेडिकल डिवाइसेस बहुत आगे बढ़ चुकी हैं, बहुत फटाफट काम होने लगा है, तो आपको तुरंत तुरंत पता लग जाए. हाँ जी, एनीथिंग एल्स? यस मैम. डॉक्टर शिवानी, मैं अपने ऑडियंस को ये बताना चाहूंगा कि आप यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो से मेंटल हेल्थ की सर्टिफाइड एक डॉक्टर हैं. हाँ जी, आपके कॉलेज के साथ मेरा एक और सेशन हो चुका है, एक और बार हमने कोलैब किया था मेंटल हेल्थ ड्यूरिंग लॉकडाउन. लॉकडाउन के टाइम पे मेंटल हेल्थ एंड एंग्जायटी थी, उस टाइम पे आपके मेरे साथ आपके होस्ट थे, आपके आदित्य सर उस टाइम पे वो थे होस्ट. तो एक सेशन मैं दे चुकी हूँ, बट आई गेस वो सेशन हमारा कंप्लीट नहीं हो पाया था ड्यू टू सम इंटरनेट इश्यूज. अभी दिस वन इज गोइंग गुड मैम, कंटिन्यू. तो डॉक्टर शिवानी, अगर इस सेशन के बाद किसी भी व्यूअर को या वुड लव टू सी मोर आगे और कोलैब करने का ट्राई करेंगे, कभी भी आपको जितने भी बच्चे हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, जो भी कभी किसी को कोई प्रॉब्लम हो या कोई टॉपिक हो जो आप वर्ल्ड लाइक आप अपना अपने REC के थ्रू, रिवा इंजीनियरिंग कॉलेज के थ्रू लोगों तक पहुंचाना चाहो, तो टॉक टू दीज पीपल, टॉक टू आदित्य, टॉक टू पीयूष, टॉक टू वर्षा, टॉक टू अनु, कि हाँ जी हमारे हमें ये भी इसके लिए भी एक सेशन करा दो. दे विल कॉन्टेक्ट मी, दे विल टॉक टू मी, एंड देन फिर आई विल सी मेरा स्केड्यूल क्या है, फिर वी विल प्लान इट आउट. ओके, एनीथिंग एल्स? यस मैम. तो अगर इस सेशन के बाद किसी भी ऑडियंस में से किसी भी व्यूअर को आपसे किसी भी डिसीज या मेंटल हेल्थ इश्यूज के लिए कंसल्ट करना होगा, तो आप कैसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं? You can text me via Instagram, as simple as that. Text me via Instagram or else contact to Anu, contact to Piyush, contact to Varsha and contact to Aditya. Contact to Aditya. They are the mediocre, matlab like mediator, not mediocre, I'm sorry, mediator. Aapke questions, aapke issues, wo mujh tak pahunchayenge. Then fir I'll see agar वैलिड है आपका क्वेश्चन या आपका प्रॉब्लम, तो फिर मैं आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर दूंगी. देन वी हैव, फिर वहां पे हम डिस्कस कर सकते हैं, आपको जो भी इशू होगी, जो भी प्रॉब्लम होगी, आप मुझसे बात कर सकते हैं. हाय सौम्या, हाँ जी बोले, ऑल गुड, एनीवन एल्स? आप लोग भी जरा देख लो स्क्रॉल डाउन करके कि किसी को कोई क्वेश्चन तो नहीं है, कुछ छूटा तो नहीं. I think these questions have been covered by you. How to check and control these demons? I have never been tested, but will give. Achha. Do not answer. I'm so sorry to you people. Jo valid questions mujhe nahi lagte hain, I'll not answer that. Unnecessary talks I avoid. So, aur kuch aapka valid hai? आप पूछो, और एल्स आई गेस वी आर डन हियर. यस मैम, विद द कंस्ट्रेंट्स ऑफ टाइम मैम, ये सेशन हम और लंबा चाहते थे, लेकिन आपके टाइम की वैल्यू हम समझते हैं, और ये सेशन मैम. या एक्चुअली माय पेशेंट्स आर वेटिंग आउटसाइड, आई हैव टॉक्ड टू देम कि गिव मी 15 मिनट्स, आई एम लिटिल बिजी. सो और कुछ मैम, ब्लड डोनेट करने की कोई एज होती है क्या? अब आप 85 इयर्स के हो तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगी कि आप ब्लड डोनेट करो. ऑब्वियसली यंग, मैं बार बार क्यों बोल रही हूँ, यूथ ऑफ इंडिया, यंगस्टर्स, यंगस्टर्स का मतलब क्या होता है, 18-19 से ऊपर, 35 से नीचे. फिर भी अगर आप 35-40 पे जाके एकदम फिट हो, आपका हीमोग्लोबिन सही है, आप एकदम लाइक हेल्दी कंडीशन में हो, कोई आपको डिजीज हिस्ट्री नहीं है, तो आप नहीं कर सकते. अगेन ठीक है, एक चीज आई वॉन्ट टू एड हियर कि अगर इफ यू आर 20, 21, 22, 23, वट एवर इज योर एज, अगर आपके पास लाइक आपके मेडिकल हिस्ट्री में कोई डिजीज रही है, तो आप पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करो कि जी मुझे, फॉर एग्जाम्पल,
फॉर एग्जाम्पल आपको कोई भी मेडिकल हिस्ट्री रही है कि ब्लड से रिलेटेड या कुछ भी सीवीएस कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेटेड, किसी भी चीज से रिलेटेड, किसी भी ऑर्गन से रिलेटेड कोई इश्यू है आपको, तो पहले आप जाके अपने डॉक्टर से कंसल्ट करो कि जी मैं ब्लड डोनेट करना चाहता हूँ, क्या मैं या चाहती हूँ, क्या मैं एलिजिबल हूँ, ये मुझे बीमारी थी या ये मेरा डेटा आया था या ये मेरे ब्लड रिपोर्ट में ये प्रॉब्लम आई थी, तो क्या मैं एलिजिबल हूँ, क्या मैं ये कर सकती हूँ, क्या मैं डोनेट कर सकता हूँ। अगर आपका डॉक्टर कहता है हाँ जी आप कर सकते हो तभी आप करो, अदरवाइज नहीं करो। हेल्दी, बार बार मैंने पूरे सेशन में ये चीज बोला है, हेल्दी, अगर आप हेल्दी हो तो ही आप डोनेट करो। ओके मैम, हाँ जी, दैट वाज कुछ नथिंग फ्रॉम माय साइड। अनु एंड वर्षा, डन फ्रॉम माय साइड आल्सो। मेरे हिसाब से काफी सारे सवाल जो जनरल होते हैं सभी मैम ने आंसर कर दिए हैं, तो थैंक यू टू डॉक्टर शिवानी। Thank you so much, ma'am. That was really informative session. It was a very good session. I myself, excuse me, yeah, I myself liked it. So, okay. Time kab banta hai? Soon. We'll do some more session in future with you. Yeah. Sure. Koi एंग्जाइटी इशू, पीयर प्रेशर इशू, कुछ भी हो, जस्ट लेट मी नो 2 days प्रायर योर डेट। 2 दिन पहले तो मुझे इन्फॉर्म कर ही दो सो दैट आई कैन सी माय स्केड्यूल। ठीक है मैम, इन्फॉर्मेटिव टॉक हम एंड करने से पहले, थैंक यू एवरीवन। सो एक्सक्यूज मी मैम, ये इन्फॉर्मेटिव टॉक हम एंड करने से पहले हम एक स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे ताकि हम इस टॉक को एक मेमोरेबल यादगार बना। श्योर। I think we are done. I assure you thank that you, done. That was really informative session, ma'am. I assure you that this event will definitely result in positive direction and will help in saving someone's precious life in future. I once again thanks our guest Dr. Shivani and my co-host Anu and Varsha. Thank you so much. Thank you so much for this session. Now we are heading towards the end of session, this wonderful and informative session. Thank you so much. And thanks to all the attendees who donate your blood and save the precious life. Thank you so much. So before going, abhi sabse pehle sare sab jaake kya karoge? Homework, HP checkup. Mam, kal exam hai. Okay, very good. अच्छा एग्जाम है मैम, उसके बाद क्या करोगे जब भी टाइम मिलेगा? सबसे पहले ब्लड डोनेट, पहले हीमोग्लोबिन टेस्ट करवा के ब्लड डोनेट करें। एचबी टेस्ट कराओ, सीबीसी टेस्ट कराओ, कंप्लीट ब्लड काउंट कराओ और जाके ब्लड डोनेट करो, एवरी वन ऑफ यू। ओके, सो दिस वाज द थीम, गिव ब्लड एंड सेव लाइफ। थैंक यू सो मच गाइज। ओके, बाय बाय। Thank you, Dr. Shivani. Thank you, everyone for joining. I think we should end this session. Anu and Varsha.